हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार दोस्तों। आप सभी का स्वागत है कोरेक्ट टेक्निकल फंडा में। गाइस, आज हम ऑल इन वन लैपटॉप की हार्ड डिस्क को अपग्रेड करेंगे। तो गाइस, इसकी डिटेल आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में दिख जाएगी। ये देखिए गाइस, आपको नीचे सबसे पहले हम इसके स्टैंड को रिमूव करेंगे। इसको रिमूव करने के लिए देखिए, आप जो प्लेट में रिमूव कर रहा हूँ उस प्लेट के नीचे आपको 2 स्क्रू मिलेंगे, जिससे जो स्टैंड है इसका वो रिमूव हो जाएगा। ये देखिए गाइस, ये प्लेट हमारी निकल चुकी है। अब यहाँ पे आप देखिए, इसके नीचे आपको साइड में 2 स्क्रू दिखेंगे। ये देखिए, हमारा स्टैंड रिमूव हो चुका है। अब गाइस, आप देखेंगे इसके नीचे की तरफ 3 स्क्रू और दिख रहे होंगे आपको, उसे भी हमें रिमूव करना है। उसे रिमूव करने के बाद में हमारे फ्रंट साइड में जहाँ पे एचपी का लोगो लगा हुआ था, वो प्लेट हमारी बाहर निकलेगी उस स्क्रू को रिमूव करने के बाद में। ये देखिए, ये हमारी प्लेट बाहर आ चुकी है। अब गाइस, हम देखेंगे यहाँ पे आपको 4 स्क्रू देखने को मिलेंगे। इन 4 स्क्रू को रिमूव करने के बाद में हमारी जो स्क्रीन है वो रिमूव होएगी, और उसके बाद में हम एसएसडी को, हार्ड डिस्क को, जो भी अपग्रेड करना चाहते हैं, रैम, वो सब कुछ अपग्रेड कर सकते हैं गाइस। ये देखिए, ये हमारा स्क्रीन रिमूव हो चुकी है। अब देखिए गाइस, आपको इसके नीचे मदरबोर्ड, हार्ड डिस्क, रैम, जो भी आपको अपग्रेड करना है गाइस, वो आप कर सकते हैं। ये देखिए, इस जगह हमारी हार्ड डिस्क लगी हुई है। हम इसे कैसे इनको निकालते हैं और यहाँ पे हम न्यू हार्ड डिस्क इंस्टॉल करते हैं गाइस। ये देखिए गाइस, हमारी ओल्ड हार्ड डिस्क। अब इसको हटा के हम न्यू एसएसडी इंस्टॉल करते हैं गाइस। इसके मदरबोर्ड पे आपको M.2 का स्लॉट भी मिल जाएगा, तो आप चाहे तो आप M.2 भी लगा सकते हैं इस मदरबोर्ड पे। तो हम SATA SSD लगा रहे हैं गाइस इसके अंदर। ये देखिए, मेरी हार्ड डिस्क लग चुकी है। अब इसे हम दोबारा से और पैक कर लेते हैं। जैसे हमने खोला था वैसे गाइस, वैसे ही पैक करना है आपको। तो हम इसे पैक कर लेते हैं वापस दोबारा से।
ये देखिए गाइस, ये हमारा फेक हो चुका है। तो गाइस, यदि आपको हमारा वीडियो अच्छा लगा है तो गाइस लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें और कमेंट बॉक्स में बताएं गाइस आपको हमारा वीडियो कैसा लगा है। जय हिंद।